अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जी नाजरीन, आप कैसे हैं? जी नाजरीन, आज हम आपको चूज़े की फ्लैशिंग के मुताबिक बताएंगे कि चूज़े की फ्लैशिंग कैसे होती है और क्यों होती है और किस लिए ये फ्लैशिंग देते हैं। जी नाजरीन, ये चूज़ा हमारा आज 5 दिन का है और हमने इसे फ्लैशिंग देनी है। फ्लैशिंग क्यों करते हैं? पेट फूल जाना, माहौलती तनाव या पतली बीठें या ख़राब गुर्दे की वजह से हम फ्लैशिंग करते हैं। जी नाजरीन, हम अब फ्लैशिंग करने का तरीका आपको बताते हैं कि फ़्लैशिंग कैसे की जाती है। अगर आपका कंट्रोल शेड है, इसमें आपका 30,000 चूज़ा है, तो इसमें आप 15 किलो चीनी और 300 लीटर पानी में दे सकते हैं। अगर आप चीनी की फ्लैशिंग नहीं करना चाहते तो पुराना से पुराना गुड़ ले लें। गुड़ को अच्छी तरह उबाल लें चूल्हे के ऊपर और अच्छी तरह उसे गर्म कर उसका सीरा बना लें। वो सीरा मिलाकर आपने 300 लीटर टैंकी पर देना है और टैंकी पर 300 लीटर पानी देना है। उससे आप फ्लैशिंग 3 घंटे की फ्लैशिंग करा सकते हैं। इससे आपके चूज़े के अंदर की जो ख़राबी है, जो पेट फूल जाता है, माहौलती तनाव या पतली बीटें या ख़राब गुर्दे हैं, वो सब फ्लैशर से साफ़ हो जाएंगे। इससे आपका चूज़ा तंदुरुस्त हो जाएगा। जी नाजरीन, फिर अगर आप इसमें कोई फ्लैशर भी ऐड करना चाहते हैं तो फ्लैशर भी ऐड कर सकते हैं। अगर चीनी की फ्लैशिंग नहीं देना चाहते, गुर्दे ख़राब हैं, तो आप इसमें फ्लैशर यूज़ कर सकते हैं। फ्लैशर जैसे कि एसबी रिनल, अल्फ़ा रिनल, और अगर आप ये भी नहीं देना चाहते तो स्टाल का सिरप होता है जो हमें मेडिकल स्टोर से मिलता है, जो इंसानों के लिए इस्तेमाल होता है। आप उसको भी इसमें शामिल कर सकते हैं। वो भी आप 1 सीसी 2 लीटर में दे सकते हैं। इससे आपके चूज़े के गुर्दे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आपका चूज़ा फ्रेश हो जाएगा। इससे आपकी फीड में भी इजाफ़ा होगा और चूज़ा फीड भी ज़्यादा खाएगा और एफसीआर भी बेहतर करेगा और पानी भी ज़्यादा पिएगा। इससे आपका माहौल, बरादा, हर चीज़ ठीक रहेगी। जी नाजरीन, जैसा कि आपको हम आज बता रहे हैं कि फ़्लैशिंग क्यों ज़रूरी है। फ़्लैशिंग इसलिए ज़रूरी है कि चूज़े के गुर्दे अक्सर फूल जाते हैं और उनकी वजह से चूज़ों में मोटालिटी आना शुरू हो जाती है। और हम मोटालिटी को रोकने के लिए और फीड ज़्यादा करने के लिए और चूज़ों को बेहतरी के लिए फीड ज़्यादा खिलाने के लिए फ़्लैशिंग करते हैं। ये फ़्लैशिंग बहुत ज़रूरी है। ये 4 दिन या 5 दिन बाद ज़रूरी होती है। चीनी की या गुड़ की ये फ़्लैशिंग बहुत ज़रूरी है। जी नाजरीन, हमने आपको बताया है कि चीनी और गुड़ की फ्लैशिंग चूज़ों को क्यों ज़रूरी दी जाती है। गुर्दे ख़राब हो जाते हैं इस वजह से। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो प्लीज़ हमें चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया, मेहरबानी।